ये प्याज और शिमला मिर्च मेरी कट के रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 2 स्पून घी। 2 स्पून मैंने घी ऐड किया है। घी हमारा हो चुका है। अब इसमें प्याज, शिमला ये जाएंगे। फिलहाल मेरे पास कोई और वेजिटेबल नहीं थी, आप कुछ भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हो। प्याज और शिमला हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसके अंदर जाएगा 1 स्पून विनेगर, 1 स्पून सोया सॉस, 1 स्पून ग्रीन चटनी, टमाटो और ये शेजवान, 1 स्पून इसमें शेजवान। अब जाएगा स्वाद अनुसार नमक। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करते हैं और लास्ट में जाएंगे हमारे नूडल्स। और फिर अच्छे से इसको मिक्स करते हैं। ये देखो हमारे टेस्टी से नूडल्स बनके रेडी। बच्चों के और सबके फेवरेट नूडल्स। कैसे बने बेटा? हाँ बहुत अच्छे बनाया है। कैसे बनाया है?